आप जानते हैं खांसी कब और क्यों होती है? आइए जानते हैं। दरअसल खांसी एक रिएक्शन है जो किसी भी चीज़ से हो सकती है, जो हमारे शरीर श्वसन मार्ग या फेफड़ों में किसी इन्फेक्शन या बाहरी तत्व के आने से होती है। हमारा शरीर फेफड़ों से तेज हवा का धक्का बाहर निकालता है ताकि श्वसन मार्ग या फेफड़ों में फंसा हुआ कोई कण जैसे सूक्ष्मजीव या रोगाणु मुंह के रास्ते से बाहर निकल जाए। इसी चीज़ को खांसी कहते हैं। नॉर्मल खांसी 2 से 3 हफ्तों तक रहती है। इससे ज़्यादा अगर आपको खांसी होती है तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। ऐसी ही जानकारियों के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करना ना भूलें।